हेलो हेलो, गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून जी। सर मैं निशा बात कर रही हूँ HDFC बैंक के बिहाफ से। हाँ जी बोलिए। सर फंड्स के रिगार्डिंग कॉल किया था। कोई रिक्वायरमेंट होगी बिजनेस लोन, हाँ। होम लोन, कार लोन में? हाँ जी मैम चाहिए, लोन चाहिए। हाँ जी। सर कौन से लोन में रिक्वायरमेंट है आपकी? मैम ट्रेन खरीदनी थी। हाँ जी, ट्रेन खरीदनी थी मैम। कल भी ऐसे हुआ था। मैं मोबाइल से देख रहा था। ट्रेन खरीदनी थी? हाँ जी। मतलब जैसे धुंधला से नहीं आती है आपके सामने। सर कितना अमाउंट देखें आप? 300 करोड़ रुपए में। ऐसा हो गया। मोबाइल 300 करोड़। इसके हाँ जी। परिणाम 5 साल बाद समझ में आते हैं। सर रनिंग में कोई लोन चल रहा है जिसकी EMI पे कर रहे हो? हाँ जी मैम। सर कौन सा लोन चल रहा है? साइकिल का मैम। 1.5 लाख से समथिंग अपना कौन सा सर? हीरो की साइकिल ली है मैम।